नमस्ते दोस्तों, खांसी से परेशान हैं? तो आइए जानते हैं कि गर्मियों और सर्दियों में खांसी से राहत पाने के लिए एक आसान तरीका। गर्मियों में जब खांसी त्राही-त्राही कर रही होती है, तो ठंडे पानी के साथ एक स्वादिष्ट संतरे का जूस पीना बहुत ही फायदेमंद हो सकता है। संतरे का जूस न केवल आपकी त्वचा को तरोताजा और स्वस्थ बनाता है, बल्कि इसमें विटामिन सी की भरपूर सोर्स होता है, जो खांसी को कम करने में मदद कर सकता है। और जब सर्दियों में खांसी के दर्द से परेशान हो, तो गर्म पानी के साथ संतरे का जूस पीने से भी लाभ हो सकता है। इससे गले की सूजन कम होती है और खांसी में आराम मिलता है।